भारी मात्रा में प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ दंपति गिरफ्तार। देर रात पुलिस की छापेमारी में भारी मात्रा में प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ एक दंपति को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार लोगों की पहचान जयलाल सिंह और चंपा सिंह के रूप में हुई। पुलिस सूत्रों के मुताबिक खोड़ीबाड़ी थाने की पुलिस ने गुप्त सूत्रों से मिली सूचना के आधार पर खोड़ीबाड़ी के बतासे अस्पताल से सटे इलाके में एक घर में छापेमारी की। घर की तलाशी लेने पर वहां से 101 बोतल प्रतिबंधित कफ सिरप बरामद हुआ, जिसे छिपा कर रखा गया था। इसके बाद पुलिस दंपति जयलाल और चंपा को गिरफ्तार कर खोड़ीबाड़ी थाने ले आई। गिरफ्तार लोगों को रविवार को सिलीगुड़ी सब डिविजनल कोर्ट में पेश किया गया। फिलहाल पुलिस गिरफ्तार लोगों को रिमांड पर लेकर पूरे मामले की जाँच कर रही है।